नमस्कार आपण समस्त को आर्गस न्यूज रो जगशक्ति कार्यक्रम को स्वागत करुछु। आज चतुर्थ अध्याय रे आमे श्वास रोग पाई योगर किछि योगाभ्यास करिवु। आमे गत तीनटी अध्याय रे जो अभ्यास कलु ता सहित आज आउ किछि नुआ अभ्यास करिबा आगरु तीनटी जिनिष प्रति आमे ध्यान दबा। दीर्घ श्वास प्रश्वास उपरे ध्यान दबा, कष्ट करिकि करिबा नाही, सहज उपाय करिबा एवं करिबा समय रे शरीर मध्ये होतवा परिवर्तन को अनुभव करिबा। प्रत्येक श्वास सहित शक्तिर संचार होउछि एवं श्वास छाड़िबा सहित आम भीतर थिबा दूषित पदार्थ को आमे बाहर कर दउछु या अनुभव करिबा। असंतु आम किसी अभ्यास करवा यही अध्याय शशांका आसन आ भुजंगा आसनर श्वास प्रक्रिया सहित शरीर संचालन करवा। दुई हाथ को आम जमी उपरे आगर रखा आंठू सीधार एवं मुंड को जमी उपरे रखा। बर्तमान दीर्घ श्वास नवा एक भुजंगासन को आसवा, श्वास छाड़ा शशांका आसन को आसवा। दुई श्वास नवा भुजंगासन, श्वास छाड़ा शशांका आसन। तीन श्वास नवा भुजंगासन, श्वास छाड़ा शशांका आसन। चार श्वास नवा भुजंगासन, श्वास छाड़ा शशांका आसन। पांच श्वास नवा भुजंगासन, श्वास छाड़ा शशांका आसन। छ श्वास नहीं भुजंगासन शशांका आसन, भुजंगासन श्वास छाड़ छाड़ शशांका आसन को आसवा। भुजंगासन शशांका आसन अभ्यास को श्वास प्रश्वास गति सहित संतुलन करवा। सात भुजंगासन श्वास नहीं श्वास छाड़ी शशांका आसन। आठ श्वास नहीं भुजंगासन दीर्घ श्वास, श्वास छाड़ी शशांका आसन। नौ श्वास नहीं भुजंगासन, श्वास छाड़ी शशांका आसन। दस श्वास नहीं भुजंगासन, श्वास छाड़ी शशांका आसन। विश्राम करिबा धीरे धीरे सुखासन रे किंबा वज्रासन रे बसी जिबा एवं कांध को ढिला छाड़ीबा, शरीर मध्ये हेतिया परिवर्तन को अनुभव करिबा। दीर्घ श्वास प्रश्वास उपरे ध्यान दबा। वर्तमान आम करिबा श्वास नवा आ छाड़ छाती भाग को मध्य भाग को जमी जानचु। आम फुसफुस आमर बाँ पटे दुईटी भाग एवं डाण पाखे तीन भाग अच्छे एवं मध्य भाग को आम छाती फुसफुस मध्य भाग को दृढ़ करने शक्तिशाली करने छाती को श्वास नवा दस थर श्वास नवा छाती को फुलाइबा, श्वास छाड़ा ढिला छाड़ा आउ टिके बेसी अनुभव करिया पई आमे छाती उपरे हाथ मध्य रखि परिबा एवं श्वास नबा सहित अनुभव करिबा छाती फुलुची। तीन चार श्वास नबा श्वास छाड़ीबा, पांच श्वास नवा दीर्घ श्वास नवा,
ଶ୍ୱାସ ଛାଡ଼ିବା, ହସ ହସ ମୁହଁ, ଛ ଦୀର୍ଘ ଶ୍ୱାସ ନେବା, ଶ୍ୱାସ ଛାଡ଼ିବା, ସାତ ଦୀର୍ଘ ଶ୍ୱାସ ନେବା, ଶ୍ୱାସ ଛାଡ଼ିବା, ଆଠ ଦୀର୍ଘ ଶ୍ୱାସ ନେବା, ଶ୍ୱାସ ଛାଡ଼ିବା, ନଅ ଶ୍ୱାସ ଛାଡ଼ିବା, ଦଶ ଶ୍ୱାସ ଛାଡ଼ିବା ଏବଂ ବିଶ୍ରାମ କରିବା। କାନ୍ଧକୁ ଢିଲା ଛାଡ଼ିଦେବା, ଫୁସ୍ଫୁସ୍ ରହୁଥିବା ପରିବର୍ତ୍ତନକୁ ଅନୁଭବ କରିବା ଏବଂ ପୁରା ଶରୀରର ପରିବର୍ତ୍ତନକୁ ଅନୁଭବ କରିବା। ହସ ହସ ମୁହଁ। ବର୍ତ୍ତମାନ କିଛି ଯୋଗ ଅଭ୍ୟାସ କରିବା। ଧୀରେ ଧୀରେ ଛିଡ଼ା ହେବା, ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଅଭ୍ୟାସ କରିବା ପରିବୃତ ତ୍ରିକୋଣାସନର। ଦୁଇ ଗୋଡ଼ ମଧ୍ୟରେ 3 ଫୁଟ୍ର 1 ମିଟର୍ର ବ୍ୟବଧାନ ରଖିବା। କମର ପାଖରୁ ଆଗକୁ ଝୁକିବା। ଯଦି ଆମକୁ ଅଣ୍ଟାରେ ଯନ୍ତ୍ରଣା ଥାଏ ବା ବ୍ୟାକ୍ ପେନ୍ ଥାଏ ତାହାକୁ କରିବା ନାହିଁ, ନହେଲେ ଆଉ ସମସ୍ତେ କରିପାରିବେ। ଯଦି ହାଇ ବ୍ଲଡ଼ ପ୍ରେସର ଥିବ, ବହୁତ ବ୍ଲଡ଼ ପ୍ରେସର ଥିବ, ତାକୁ ମଧ୍ୟ ଆମେ ଧୀରେ ଧୀରେ କୌଣସି ଯୋଗ ଶିକ୍ଷକଙ୍କ ପାଖରୁ ଉପଦେଶ ନେଇ ବା ତାଙ୍କୁ ତତ୍ତ୍ୱାବଧାନରେ କରିବା ନିହାତି ଆବଶ୍ୟକ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଡାହାଣ ହାତକୁ ସିଧା କରିବା, ଦୁଇ ହାତକୁ କାନ୍ଧ ସିଧାରେ, ଡାହାଣ ହାତକୁ ଉପରେ କରିବା, ବାଁ ହାତକୁ ଡାହାଣ ଗୋଡ଼ ପାଖକୁ ନେବା ଏବଂ ଡାହାଣ ହାତର ଆଙ୍ଗୁଳିକୁ ଦେଖିବା। ଏହି ସମୟରେ ଦୀର୍ଘ ଶ୍ୱାସ ପ୍ରଶ୍ୱାସ ନେବା ଆଉ ଛାଡ଼ିବା। ଦଶରୁ 30 ସେକେଣ୍ଡ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରହିବା। ଆଣ୍ଠୁକୁ ବଙ୍କା କରିବା ନାହିଁ, ଆଣ୍ଠୁକୁ ସିଧା ରଖିବା, ଆଣ୍ଠୁକୁ ବଙ୍କା କରିବା ନାହିଁ, ଆଣ୍ଠୁକୁ ସିଧା ରଖିବା। କିମ୍ବା ଆମ ଶରୀରକୁ ବେଶୀ ଆଗ ପଛ କରିବା ନାହିଁ, ଆଗକୁ ନେବା ନାହିଁ କିମ୍ବା ପଛକୁ ନେବା ନାହିଁ, ସିଧା ରହିବ। ଦୀର୍ଘ ଶ୍ୱାସ ପ୍ରଶ୍ୱାସ ଉପରେ ଧ୍ୟାନ ଦେବା। ଧୀରେ ଧୀରେ ଛିଡ଼ା ହେବା ଏବଂ ସିଧା ହେବା, ଟିକେ ବିଶ୍ରାମ କରିବା। ଦୁଇ ଗୋଡ଼କୁ ପାଖକୁ ଆଣିବା, ପାଖକୁ ଆଣିବା, ସିଧା କରିବା, ଛିଡ଼ା ହେବା। ପୁଣି ଆମେ ଏହି ଅଧ୍ୟାୟର ବାଁ ପାଖରେ କରିବା। ଦୁଇ ହାତକୁ କାନ୍ଧ ସମାନ୍ତର ନେବା, ଅଣ୍ଟା ପାଖରୁ ଆଗକୁ ବାଙ୍କିବା ଏବଂ ଡାହାଣ ହାତକୁ ବାଁ ଗୋଡ଼ ପାଖକୁ ନେବା, ବାଁ ହାତ ଆଙ୍ଗୁଳିକୁ ଦେଖିବା। ଦୀର୍ଘ ଶ୍ୱାସ ପ୍ରଶ୍ୱାସ ନେବା ଆଉ ଛାଡ଼ିବା। ଶ୍ୱାସ ପ୍ରଶ୍ୱାସର ଦୀର୍ଘତା ଉପରେ ଧ୍ୟାନ ଦେବା। ସ୍ଥିରମ୍ ଚିରମ୍ ସୁଖମ୍ ଆସନମ୍ ପ୍ରୟତ୍ନ ଶୈଥିଲ୍ୟମ୍ ଅନନ୍ତ ସମାପତି। ଶରୀରକୁ କଷ୍ଟ ଦେଇ କରିବା ନାହିଁ। ଯଦି ଏହି ଅବସ୍ଥା ଆମେ ରହିପାରୁନାହେଁ ତାହେଲେ ଆମେ ଧୀରେ ଉପରକୁ ଉଠାଇବା, ଏହି ଅବସ୍ଥା ରହିବା, କିଛି କଥା ନାହିଁ। ପ୍ରଥମ ଅବସ୍ଥାରେ ଯଦି ବି ଏ ଅବସ୍ଥାକୁ ଆସିପାରୁନା, ଆହୁରି କମ୍ ଏହି ଅବସ୍ଥାରେ ରହିବା, କିଛି କଥା ନାହିଁ। କିନ୍ତୁ ଆଣ୍ଠୁକୁ ବାଙ୍କିବା ନାହିଁ କି କଷ୍ଟ କରିକି କରିବା ନାହିଁ। ଧୀରେ ଧୀରେ ସିଧା ହେବା ଏବଂ ଦଣ୍ଡାସନକୁ ଆସିଯିବା। ତଡ଼ାସନରେ ବିଶ୍ରାମ ନେବା ଏବଂ ଧୀରେ ଧୀରେ ବସିବା। ଦୁଇଗୁଡ଼ିକୁ ସିଧା କରିବା। ଶିଥିଲ ଦଣ୍ଡାସନରେ ଶରୀରକୁ ବିଶ୍ରାମ ଦେବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଗୋମୁଖାସନର ଅଭ୍ୟାସ କରିବା। ଆମେ ବାଁ ଗୋଡ଼କୁ ଡାହାଣ ଜଙ୍ଘ ପାଖରେ ରଖିବା ଏବଂ ଡାହାଣକୁ ବାଁ ଉପରେ ରଖିବା ଏବଂ ଧୀରେ ଧୀରେ ଆମେ ବିଶ୍ୱ ଭାଇ ଏବଂ ଅନନ୍ତ ଭାଇଙ୍କୁ ଦେଖିବା କେମିତି କରୁଛନ୍ତି। ହାତକୁ ପଛକୁ ନେବା। ଆମେ ଯେଉଁ ଗୁଡ଼ ଉପରେ ରହିଲା ସେହି ହାତକୁ ଉପରକୁ ନେବା ଏବଂ ପଛକୁ ରଖିବା ଏବଂ ବାଁ ହାତକୁ ପଛ ପାଖକୁ ନେଇ ତାକୁ ଧରିବା। ମୁଁ ବିଶ୍ୱ ଭାଇଙ୍କୁ କହିବି ସେ ପଛ ହେଇଯାଆନ୍ତୁ ଏବଂ ଦେଖାନ୍ତୁ ହାତ କେମିତି ଲକ୍ କରିବା। ଦୁଇ ହାତକୁ ଲକ୍ କରିବା। ଯଦି ଏଇ ଅବସ୍ଥା ଆମେ ରହିପାରୁନାହେଁ ତାହେଲେ କମ୍ପ୍ରମାଇଜ୍ କରୁଛି, ତାହେଲେ ଟିକେ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରିବା ଏବଂ ଧୀରେ ରହିବା ଏବଂ
छाती को ऊपर आड़ नवा मुंड को बांकिबा नाही एमिति करे मुंड को सीधा करिबा एवं सीधा रहिबो पूरा मुह दीर्घ श्वास प्रश्वास उपरे ध्यान दबा स्थिरम चिरम सुखम आसनम हस हस मुह रहिबो दीर्घ श्वास प्रश्वास नवा आउ छाड़िबा 10 सेकंड रु 30 सेकंड पर्यंत ए अभ्यास करिबा दीर्घ श्वास प्रश्वास नवा आउ छाड़िबा धीरे धीरे आमे दुई हाथर लॉक को अनलॉक करिबा छाड़िबा एवं गोड़ को मध्य परिवर्तन करिबा वर्तमान डाहण गोड़ को बाँ जंग पाखर रखिबा एवं बाँ जंग को डाहण दो प्रयोग बाँ हाथ को ऊपर को नबा एवं डाहण हाथ को लॉक करिबा दीर्घ श्वास प्रश्वास नबा आउ छाड़िबा श्वास प्रश्वास दीर्घता उपरे ध्यान दबा 2 मिनिट पर्यंत ए अभ्यास करि परिबा धीरे धीरे बाँ हाथ एवं डाहण हाथ को छाड़िबा जंघ उपरे रखिबा बाँ गुड़ डाहण गुड़ को सीधा करिबा एवं शिथिल दंडासन रे शरीर को विश्राम दबा 2 आसन मध्य रे विश्राम निश्चित भाव रे आवश्यक एवं करिबा ही बहुत दरकार एवं होउथिबा परिवर्तन को अनुभव करिबा ता मध्ये आमे बेसी उपकार पाई परिबा वर्तमान आमे पेट उपरे भरा दे मकरासन रे विश्राम करिबा मकरासन बा कुंभीर भलिया क्रोकोडाइल भलिया एही आसन निद पाई बहुत भल पेट उपरे होतबा संकोचन प्रसारण बा मसाज को अनुभव करिबा वर्तमान आमे सरल भुजंग आसन करिबा 2 गोड़ को जोड़िबा 2 हाथ को छाती पाख को आणिबा कोहनी ठारु नै पंजा पर्यंत हाथ को जमी ऊपर रखिबा एवं जते संभव ऊपर को देखिबा छाती ऊपर होतिबा प्रसारण को अनुभव करिबा एवं दीर्घ श्वास प्रश्वास ऊपर ध्यान दबा विश्राम करिबा मकर आसन रे होइथा परिवर्तन को अनुभव करिबा पेट ऊपर होथबा मसाज को अनुभव करिबा संपूर्ण शरीर को ढीला छाड़ दबा धीरे धीरे शवासन रे विश्राम करिबा पूरा शरीर को जमी उपरे ढीला छाड़ दबा वर्तमान आमे सलंब मच्छासन करिबा वा माछर पोस्चर भलिया आसन माछ आसन मच्छासन 2 पापुली को तलाडू करिबा एवं आमे अंटा तले भरा दबा कोहुनी साहाज्य रे 2 गोड़ को जोड़ीबा कोहुनी साहाज्य रे शरीर को भरा दे शरीर रो ऊपरी भाग को जमी ऊपर रखिबा छाती को प्रसारित करिबा एही अवस्था रे किछ समय रहिबा दीर्घ श्वास प्रश्वास छाती आड़ को नबा श्वास प्रश्वास ऊपर ध्यान दबा नाकर अग्र भाग रो नै फुसफुस पर्यंत फुसफुस रो तल भाग पर्यंत आरामदायक स्थित रहिबा श्वास प्रश्वास गति उपरे ध्यान दबा छाती रे किंबा आमर फुसफुस रे होतवा परिवर्तन को अनुभव करिबा श्वास प्रश्वास दीर्घता उपरे ध्यान दबा
धीरे धीरे मथा को तले रखिबा, दुई हाथ को छाड़ दबा एवं शवासन रे विश्राम नवा। प्रणव मंत्र ओंकार उच्चारण तीन बार करिबा, दीर्घ श्वास नवा कंपन को अनुभव करिबा, पुणि थरे दीर्घ श्वास नवा पुणि थरे दीर्घ श्वास नवा अनुभव करिबा, दैवी शक्ति को शरीर मध्यरे शरीर सुस्थता को अनुभव करिबा, धीरे धीरे दुई गोड़ को जोड़िबा, दुई हाथ को जंघ पाख को आणिबा, बा हाथ को मुंड ऊपर को नबा, डाहाण गोड़ को डाहाण आठ पाख मुंडिबा, डाहाण हाथ को छाती पाख रखिबा, बाकड़ माड़ी किछ समय सोइबा, डाहाण गोड़ को बाँ गोड़ पर रखिबा, शरीर एक सरल रेखारे रखिबा, धीरे धीरे डाहाण हाथ को छाती पाख को आणिबा, दुई हाथ साहाज्यरे धीरे धीरे ध्यान आसन रे बसिबा, सुखासन, वज्रासन, सिद्धासन, सिद्धिजनी आसन रे बसिबा, कांध को ढिला छाड़िबा, पूरा आखि बंद कर शरीर को देखि नबा, प्राणायाम अभ्यास करिबा, बा हाथ रे चिन्ह मुद्रा बा ज्ञान मुद्रा करिबा, नासिक मुद्रा रे बा ना कपड़ा को बंद करिबा, डाहाण ना कपड़ा रे श्वास नबा आ छाड़िबा, एही अभ्यास को आमे 3-5 मिनट पर्यंत करिबा, श्वास और प्रश्वास रे दीर्घता पर ध्यान दबा। सूर्य अनुलम विलोम प्राणायाम परे आमे अनुलम विलोम प्राणायाम बा नाड़ी शुद्धि प्राणायाम करिबा, नासिक मुद्रा डाहाण नाक को बंद करिबा, बा ना कपड़े श्वास को छाड़िबा, पुणी बा ना कपड़े श्वास नबा, बा नाक बंद कर डाहाण नाक कपड़े श्वास छाड़िबा, डाहाण नाक श्वास नबा, डाहाण नाक कपड़ा बंद कर बा ना कपड़े श्वास को छाड़िबा, 3 राउंड नाड़ी शोधन बा अनुलोम विलोम प्राणायाम परे कांध को ढिला छाड़िबा एवं भ्रमरी रे अभ्यास करिबा, जीभर अगभाग को ताल उपर लगाइबा एवं मधुमक्खी रे स्वर को उच्चारण करिबा। एही अभ्यास समय रे मध्य मोबाइल रो स्टॉप वॉच को व्यवहार करि परिबा। प्रथम राउंड रे आमे 13-14 सेकंड पर्यंत करिबा, दीर्घ श्वास नबा, द्वितीय राउंड रे 15-16 सेकंड पर्यंत करिबा, दीर्घ श्वास नबा,
तृतीय राउंड रे 17-18 सेकेंड पर्यंत करिबा। दीर्घ श्वास नबा, कंपन को अनुभव करिबा, संपूर्ण शरीर स्वस्थता को अनुभव करिबा, कांध को ढिला छाड़िबा, नमस्कार मुद्रा, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःख भाग् भवेत्। ॐ शांति शांति शांति। आमे 4 दिन धरी श्वास रोग पाई जोगर अभ्यास कलु। श्वास जंत्र बा फुसफुसर शक्तिशाली करिबा एवं रोगर मुक्त होवाई किछ अभ्यास कलु। ब्रीदिंग आसन एवं प्राणायाम अभ्यास कलु। निश्चित भावरे आकु मन रखिबा एवं दैनंदिन अभ्यास रे निश्चित भावरे आमे उपकार पाई परिबा। आसंतु आमे आज किछ प्रश्न नबा। आज प्रश्नकर्ता होचंती दिलीप बाबू दिल्ली रु। दिलीप भाई प्रश्न होची थंडा पड़ा परे तांको विभिन्न जॉइंट्स रे जंत्रणा होची एवं फुला फुला मध्य लागुची। को अभ्यास करिवे योग पाई? दिलीप भाई निश्चित भाव रे आपन को योग बहुत सहाय्य करिवो। एथि पे आपन कोन करंतु केतुडा सूक्ष्म व्यायाम करंतु प्रत्येक जोड़ पाई प्रत्येक गंठी पाई। यमिति हाथ को सीधा करिवे रखिवे सीधा करिवे रखिवे एमिति 15-20 थर करंतु। ठीक सेमिति आमर रिस्ट पाई मणिबंध पाई मणिबंध शक्ति विकासक क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज भी करंतु 10-10 थर। पुणी उपरतल करंतु साइड करंतु। ता छड़ा प्रत्येक पाई जमिति आमर कोहनी पाई कांध पाई अंटा पाई आंठू पाई आमर एंकल जॉइंट्स पाई पादर आंगुली पाई प्रत्येक पाई अभ्यास अच्छी करंतु। एवं ता छड़ा नाड़ी शुद्धि प्राणायाम बा अनुलोम विलोम प्राणायाम करंतु निश्चित भाव उपकार पाई परबे। ता छड़ा आयुर्वेद माध्यम मध्य निश्चित भाव भलो उपचार हो परिबो। आसंतु आमे आमणकर आयुर्वेद आचार्य पाखरु सुनिबा रोग पाई एही प्रॉब्लम पाई कौन उपचार अछि। नमस्कार, जय जगन्नाथ। दिलीप बाबू आपण को एते कम बयसरु जो आंठू गंठी बथा होची पाद फुली जाउची कहउचंती से सप्तपर्णर खीर रे तार खीर संग्रह करके से खीर रे गोटिए खई बुडेई की सकाळे ताकु खाली पेटर खाइबे। गोटिए दाना खई प्रतिदिन आपण अभ्यास करके खांतु 10 दिन बेळकु आपण को उपकार अनुभव करिबा आरंभ हेजिबा। आ 2 मास बेळकु आपणंकर पादफुला निश्चित कमिजिबो। आउ आंठुगंठी बथा पई आपण गंगशिउळी हरसिंगार जो आमर सेफाळी से सेफाळी पत्र 3-4 पत्र को सकाळे ताकु बाटिकी ता रस बाहर करिके आपण गोलमरीच गुंड सहित खांतु। अभ्यास करिके निश्चित भाबरे उपशम पाइबे। किंतु अम्लकारक कोनोसी खाद्यद्रव्य खाइबे नाही। बासी आमिष खट्टा पोईशाग बोईतालू बिरी पिठा बजार खाद्य भोजी खाद्य कोल्ड ड्रिंक्स आइसक्रीम एसबू अखाद्य बर्जन करिवे। जय जगन्नाथ।